नमस्कार, हिमाचल एग्ज़ाम हब में आपका स्वागत है। आज दिनांक 3 नवंबर 2022 और हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर कंडक्ट करवा रहा है क्लर्क सेक्रेटरीट का टाइपिंग टेस्ट। जो फर्स्ट शिफ्ट है वो कंडक्ट हो गई है इस टाइम इसकी क्लर्क सेक्रेटरीट की। तो इसमें स्पीड मांगी गई थी आपकी 30 वर्ड पर मिनट और 5% गलतियाँ इसमें आपकी एक्सेप्टेबल हैं। तो ये आगे बात करते हैं कि इसमें स्किल टेस्ट की। तो इतना हार्ड एंड फास्ट स्किल टेस्ट नहीं था इसका, क्योंकि ये पैराग्राफ मुझे बहुत ही इजी लगा इस स्किल टेस्ट का, क्योंकि इसमें वर्ड भी ज़्यादा लंबे वर्ड नहीं थे और आपकी ये कॉमा इन्वर्टेड कॉमा भी थोड़े कम थे कल के मुकाबले में। तो कल और जो 1 और 2 तारीख को हुआ था तो उसमें कॉमा इन्वर्टेड कॉमा भी ज़्यादा थे और कंट्रीज़ के नाम भी ज़्यादा थे, तो थोड़ा स्टॉप लेना पड़ता है उनके लिए। तो इसमें ठीक ठीक ही था, ये इजी था ऐसा बोल सकते हैं। और ये नीचे बता रखा है इन्होंने ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2 के लिए ये सेम ही पेपर होगा, ये है। और इस की पीडीएफ के लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हिमाचल एग्ज़ाम हब के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है और मैं लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप का। तो आप वहां से भी लिंक पे जाकर भी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। और ऐसी ही जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के रिगार्डिंग, वो मैं टेलीग्राम ग्रुप और अपने यूट्यूब पे इस पे हिमाचल एग्ज़ाम हब पे डाल दिया करूँगा। आप ज़रूर ज्वाइन कर लें टेलीग्राम ग्रुप, क्योंकि जो भी वहाँ पीडीएफ है वो वहीं पे प्रोवाइड होगी और आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था आज का पैराग्राफ, तो आप देख लें और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके डाउनलोड कर लें इसको। और जो भी आगे आने वाले कैंडिडेट हैं 4 और 5 तारीख वाले, वो इसको देख के टाइप कर सकते हैं वहाँ से डाउनलोड करके। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।